हेलो फ्रेंड्स। सो आई नो लास्ट व्लॉग करीब एक महीने पहले आया था, बट ड्यू टू सम हेक्टिक शेड्यूल, ऑफिशियल वर्कलोड एंड समथिंग इन पर्सनल लाइफ, तो लॉट ऑफ ऑक्यूपेंसी वॉज देयर, तो इसलिए मैं व्लॉग शूट तो कर लिया था बट पोस्ट नहीं कर पा रहा था। एडिटिंग का टाइम नहीं मिल रहा था। So hello everyone, welcome back to my channel. हम लोग हैं भोपाल के रानी कमलापति रेलवे स्टेशन पे और यहाँ से मैंने ट्रेन ली है जबलपुर के लिए। अनफॉर्चुनेटली इंदौर वाली ट्रेन का टिकट कंफर्म नहीं हुआ, तो लास्ट मोमेंट पे भोपाल से तत्काल का टिकट बुक करना पड़ा। तो अभी मैकडी से कुछ टेक अवे ले लिया है एंड नाउ वी आर प्रोसीडिंग टू रेलवे स्टेशन। अगर आप रानी कमलापति रेलवे स्टेशन आते हो तो एक बहुत ही अच्छा है बंसल वन F&B का एक पॉइंट बना है जहाँ पे आपको काफ़ी सारे फूड जॉइंट्स मिल जाएंगे। मैकडी है इफ़ यू वांट टू टेक अ क्विक बाइट, और आप यहाँ से अगर पार्सल भी लेना चाहते हो तो। ये इतना अच्छा बना है कि यहाँ पे ट्रांजिट वाले लोग या ट्रैवल करने वाले लोगों के अलावा लोकल लोग भी आके बैठ रहे हैं, पार्टी कर रहे हैं। रोमियो लेन इज़ देयर, कव्वाली इज़ देयर, फ्लाइंग सॉसर, काफ़ी अच्छा बना है। और क्योंकि 1 घंटा है हमारी ट्रेन के लिए, तो मैंने भी सोचा कुछ खाने का ले लेते हैं। फ्राइंग माचा फॉर द फर्स्ट टाइम। घर से भी डिनर करके आया, लेके आया था, और मैकडी से भी कुछ पैक करा है, तो लेट्स हैव इट टुगेदर। ट्रेन आने में करीब अभी ऑलमोस्ट 1 घंटा है, 11:15 बजे ट्रेन आएगी। ये स्टेशन जितना साफ हुआ करता था अपने लॉन्च के टाइम पे, लोग बोलते थे वन ऑफ द क्लीनेस्ट रेलवे स्टेशन, ये उतना ही ज़्यादा गंदा हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा कचरा प्लेटफॉर्म पे भी, रेलवे ट्रैक पे भी पड़ा हुआ है। और मेरे को ऐसा लगता है इसको देख के कि कोई सफाई भी नहीं हो रही है। नया नया जब था तब काफ़ी अच्छा मेंटेन था, बट अब जैसे जैसे यहाँ पे क्राउड बढ़ते आ रहे हैं, तो जो भी मैनेजमेंट है प्राइवेट या गवर्नमेंट का इस स्टेशन पे, दे आर नॉट एबल टू मैनेज दिस। सुबह के 4:30 बजे हैं और हम जबलपुर पहुंच गए हैं। आधी नींद में अब जा रहे हैं होटल। ये प्रॉपर्टी जो हमने चूज़ की है ये सिटी के आउटर स्कर्ट्स में है, नियर टू एयरपोर्ट, बट आपको यहाँ पे ओला, उबर और ऑटो मिलने में बहुत ज़्यादा परेशानी होगी, तो प्लीज़ बी प्रिपेयर्ड। So we've reached hotel. It's 5 o'clock in the morning, और it seems कि check-in मिलना थोड़ा सा टफ है सुबह सुबह, बट कॉर्पोरेट बुकिंग है तो होपफुली शायद मिल जाए। होटल इज़ नाइस, ब्यूटीफुल। सो फ्रेंड्स, दिस हिल्टन प्रॉपर्टी इज़ ऑसम। बस इसमें एक ही माइनस पॉइंट है कि ये शहर के काफ़ी बाहर है,
जिसकी वजह से आपको इस प्रॉपर्टी तक आने में और यहाँ से मार्केट तक जाने में आपको काफ़ी चैलेंज आएंगे। ओला ऊबर का एक्सेस नहीं है यहाँ पे और ऑटो भी बहुत मुश्किल से मिलते हैं। So after a lot of negotiations and requests, finally the hotel management took around 2000 rupees for early check-in. व्यू काफ़ी अच्छा है। इनफैक्ट ये एक सोसाइटी के बीच में बना हुआ होटल है। प्रॉपर्टी इज़ गुड, न्यूली बिल्ट, अप्रॉक्सीमेटली 1 ईयर पहले। आई गेस ये अर्ली चेक इन से पैसा लेने वाला जो एक ट्रेंड चालू हो गया है होटल्स में। पहले 12 बजे का ऑफिशियल चेक इन टाइम हुआ करता था, फिर उसको चेंज करके 2 बजे कर दिया। अब 3 बजे बोलते हैं कि 3 बजे आप चेक इन कर सकते हो। अगर यार कोई सुबह सुबह आ रहा है तो या तो फिर एक दिन अर्ली होटल बुक करे, या तो पूरा एक दिन का पैसा एक्स्ट्रा दे, और अगर नहीं है तो फिर एक दिन अर्ली चेक इन दे। तो होटल आजकल कंसिडर नहीं करते हैं, दे ऑल्सो हैव टू अर्न मनी। तो ये अर्ली ऑफिशियल जो चेक इन टाइम जो लोग बढ़ाते जा रहे हैं, 12 से 2, 2 से 3 हो गए। अब अच्छे 5 स्टार होटल्स में आप अगर जाओगे तो 3 o'clock का चेक इन टाइम हो गया। सो विच इज़ आई डोंट नो इट्स फेयर और नॉट, बट आप मेरे को कमेंट करके बताइए कि क्या लगता है आपको। जो 3 PM का चेक इन टाइम स्टार्ट हो गया होटल्स में, 3 PM चेक इन टाइम, 10 o'clock चेकआउट टाइम, तो उससे कारण जो अर्ली मॉर्निंग ट्रैवलर्स रहते हैं उनको काफ़ी परेशानी होती है। खासकर मुझे, जब मैं ग्वालियर, जबलपुर ऐसी सिटीज़ में जाता हूँ ओवरनाइट ट्रेन से और सुबह सुबह 5 बजे उतर जाते हैं। तो कई बार मैंने ऐसा भी किया है कि मैंने अगर मैं सुबह 5 बजे पहुँच रहा हूँ तो मैंने एक दिन पहले से होटल का रूम बुक कर दिया है, सो दैट मेरे को कोई भी ऐसा होटल जाने के बाद ऐसा कंसिडर नहीं करवाना पड़े, बोलना ना पड़े, रिक्वेस्ट ना करना पड़े होटल मैनेजमेंट को। So it's a Hilton property. Obviously, it is good. Hilton Garden City is also started expanding. Expansion in smaller cities. तो जबलपुर actually required good hotels. रूम अच्छा है काफ़ी, और रूम का व्यू भी अच्छा है। तो सुबह के बज रहे हैं ऑलमोस्ट 6:30। एक क्विक नैप लेते हैं और चलते हैं ब्रेकफास्ट करने। एक चीज़ अच्छी हुई, सेल्स में आगे नेगोशिएट करते करते होटल ने 3500 प्लस टैक्सेस बोला था अर्ली चेक इन का। मैंने 3500 से नेगोशिएट करते करते 2000 रुपीज़ पे ले आया, और उसमें मैंने ब्रेकफास्ट भी इंक्लूड करवा लिया। तो क्वाइट अ गुड डील। ठीक है, पैसा लग गया, बट एटलीस्ट सुबह आप सो के उठेंगे 1-2 घंटे के बाद तो ब्रेकफास्ट कर लेंगे।